तेरा मेरा रिश्ता क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, दीस वर द स्लोगन्स दैट वर रेज्ड एट दीस प्रोटेस्ट्स। के लंबे सफर को मीलों में मत बांटिए, कौम को कबीलों में मत बांटिए, एक बहता दरिया है मेरा भारत देश, इसको नदियों और झीलों में मत बांटिए। 73% ऑफ ऑल ऑफ दीस अकर ड्यूरिंग द नेहरू इंदिरा एंड राजीव गांधी प्राइम मिनिस्टरशिप सर, द नेशन वांट्स टू नो। सत्ता पक्ष कांग्रेस पक्ष के शासन के दंगे गिना रहा है, इधर वाले उनके दंगे गिना रहे हैं, ये कोई मुकाबला नहीं है कि किसके शासन में कितने दंगे हुए। दंगे चाहे बीजेपी के शासन में हो, चाहे कांग्रेस के शासन में हो, उसमें मरता इंसान है। एक ही रंग के पत्थर, लाल रंग के पत्थर, एक ही रंग के पत्थर हैं पूरे इलाके में, एक ही रंग की गुलेल हैं। बाहर से गुंडे लाए गए, उनको एक स्कूल में ठहराया गया, उनके खाने पीने का प्रबंध किया गया, और वो रात को आते थे काम करके अपना, फिर सुबह चले जाते थे। ये स्पॉन्सर्ड दंगे हैं। थैंक यू अध्यक्ष जी फॉर गिविंग मी दिस अपॉर्चुनिटी टू स्पीक ऑन दिस वेरी इंपॉर्टेंट इश्यू ऑफ नेशनल इंपॉर्टेंस। एट द वेरी आउटसेट ऑन बिहाफ ऑफ द हाउस, ऑन बिहाफ ऑफ अ ग्रेटफुल नेशन, आई वुड वॉन्ट टू थैंक our honorable home minister for efficiently and effectively dealing with this Delhi riots and containing it within 36 hours sir, the opposition may cry horse, but there are two or three issues that I would want to bring to the attention of this house, because the objective of this debate must not be to blame pin on each other, but primarily to understand why riots are taking place and how collectively as a house, as a country, as a government, all of us collectively can stop these riots that are so repeatedly occurring in this country. So allow me a minute to go into the history of how there is in place a Congress module of riot engineering in this country, which has from the last so many decades tried to engineer riots in this country so that it benefits them politically. And this is not a thing of today, sir. This has happened not from today, but from the last 70 years since the time of our independence. Let me just give a few examples, sir. Sir, from 1950 to 1964, under the Prime Ministership of Jawaharlal Nehru, 243 communal violence incidences were recorded in India. Under Indira Gandhi's rule, sir, 337 communal violence incidences were documented in 15 states. Sir, during Rajiv Gandhiji's rule, 291 communal violence incidences were documented in 16 states, sir, including the barbaric Sikh pogrom of 1984. Sir, out of the 1,194 communal violence incidents documented in India from 1950 to 1995, 73% of all of these occurred during the Nehru, Indira and the Rajiv Gandhi Prime Ministership, sir. The nation wants to know why all these years the Congress party engineers this riot to benefit itself politically. Sir, there is a reason why I have congratulated the Honorable Home Minister, sir. Within 36 hours, a detailed conspiracy which had taken more than 3 months for preparation and execution was curtailed and controlled. Let me explain what this module of the Congress conspiracy is, the Congress module of riot engineering is. Sir, right after the CAA was passed by this Honorable House, in the most democratic manner, the Congress President Sonia Gandhi addresses a gathering in the Ram Leela Maidan, and knowing fully well that the CAA has nothing whatsoever to do with citizenship of Indian Muslims or any Indians whatsoever, misleads the entire nation and gives a call for Kurbani and says, "Aar par ki ladai," and she says the people should come out of houses and come out on streets. The very next day, sir, the very next day, Shaheen Bagh protests start and hundreds of innocent Muslim women misled, incited, they come out onto the streets, sir, and they are used as shields by all these radical Islamist outfits supported by the Congress ecosystem to further their agenda of breaking this country. So what happens the very next day? So young students in Jamia Millia University, the Jawaharlal Nehru University, supported by SFI, SDPI and other such cohorts, start organizing violent protests. What are the slogans raised? Too much has been discussed about Kapil Mishra's so-called hate speech, sir. But I would want to draw the attention of the house just to the slogans that were raised during the protest. Jinnawali Azadi.
What is this jinnah wali azadi? Hinduon se azadi, kafiron se azadi. These were the slogans that were raised in these protests, sir. And what was the other slogan? Sir, let me tell you, there is nothing anti-Muslim about the CAA, but there is everything anti-Hindu about the anti-CAA protests. What was the slogan that was raised? Tera mera rishta kya? La ilaha illallah. These were the slogans that were raised at these protests, sir. Dhanyabad, Speaker Mahodaya. बहुत ही गंभीर विषय पर बहस चल रही है. मैं सुन रहा था सभी को. सबसे पहले तो मुझे एक बात की समझ नहीं आई कि सत्ता पक्ष कांग्रेस पक्ष के शासन के दंगे गिना रहा है, इधर वाले उनके दंगे गिना रहे हैं. ये कोई मुकाबला नहीं है कि किसके शासन में कितने दंगे हुए. दंगे चाहे बीजेपी के शासन में हो, चाहे कांग्रेस के शासन में हो, उसमें मरता इंसान है. तो जो दिल्ली में हुआ पूरे देश ने देखा. इनके बीजेपी के नेता कपिल मिश्रा डीसीपी को छरियां बोल रहे थे, वीडियो का उसका दस्तावेज है कि आपकी जरूरत नहीं है, हम खुद निपट लेंगे. उसको उसी वक्त क्यों नहीं गिरफ्तार किया गया? उसको उसी वक्त उस पर एफ आई आर क्यों नहीं की गई? और तीन दिन तक दिल्ली की पुलिस क्या कर रही थी? जब दिल्ली की पुलिस ने आम आदमी पार्टी के किसी एमएलए पर कुछ झूठा मुकदमा करना होता है तो एकदम से आ जाते हैं, आधे घंटे में चुने हुए मुख्यमंत्री के घर पे छापा मारने आधे घंटे में पहुंच जाते हैं, चुने हुए मुख्यमंत्री के दफ्तर में पहुंच जाते हैं, तब बड़ी तेजी दिखाते हैं. इस वक्त तीन दिन क्यों लावार छोड़ दिया गया दिल्ली के जमुना पार इलाके को? पहले 84 में तीन दिन फौज नहीं गई थी, अब तीन दिन पुलिस नहीं गई. देखिए, इसमें हिंदू भी मरे हैं, मुस्लिम भी मरे हैं. हिंदुओं की दुकानें भी जली हैं, मुस्लिमों की भी दुकानें जली हैं. जब चुनाव प्रचार चल रहा था महोदय, मैं भी चुनाव प्रचार कर रहा था दिल्ली में, हम लोग बात कर रहे थे स्कूलों की अच्छी शिक्षा की, हम लोग बात कर रहे थे मोहल्ला क्लिनिकों की, हम लोग बात कर रहे थे फ्री इलाज की, हम लोग बात कर रहे थे बिजली की पानी की, हम लोग बात कर रहे थे औरतों की सुरक्षा की, हम लोग बात कर रहे थे जो दिल्ली की डेवलपमेंट की. और ये लोग बात कर रहे थे, क्या कह रहे थे? कोई कह रहा था गोली मारो सालों को, कोई कहता था आतंकवादी है. एक चुने हुए मुख्यमंत्री को आतंकवादी कहा गया और कपिल मिश्रा कह रहा था इंडिया वर्सेस पाकिस्तान है. क्या ये कोई मैच हो रहा था? अगर गृह मंत्री कह रहे हैं इतनी जोर से बटन दबाओ करंट शाहीन बाग तक जाए, अगर गृह मंत्री ने बोलना ही था तो ये कहते कि इतनी जोर से बटन दबाओ करंट आम आदमी पार्टी को लगे, करंट कांग्रेस को लगे, ये शाहीन बाग का क्या मतलब हुआ? तो ये इन्होंने कानून बनाया है. और अरविंद केजरीवाल को कह रहे हैं आप वहां शाहीन बाग क्यों नहीं गए? भाई कानून तो आपने बनाया है, विरोध आपके कानून का हो रहा है, तो हमारा क्या उसमें लेना देना? पुलिस तो हमारे पास भी नहीं है ना. तो इसलिए मैं ये कहना चाहता हूं अध्यक्ष महोदय मैं ये कहना चाहता हूं, एक ही रंग के पत्थर, लाल रंग के पत्थर, एक ही रंग के पत्थर हैं पूरे इलाके में, एक ही रंग की गुलेल हैं. बाहर से गुंडे लाए गए, उनको एक स्कूल में ठहराया गया, उनके खाने पीने का प्रबंध किया गया, और वो रात को आते थे काम करके अपना फिर सुबह चले जाते थे. ये स्पॉन्सर्ड दंगे हैं क्योंकि इनको दंगे करवाने आते हैं. इनके पास तजर्बा है गुजरात का, इनके पास तजर्बा है मुजफ्फराबाद का, इनके पास तजर्बा है, ये दंगे करवाते हैं. वो एक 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 मैं और बोलूंगा, कोई बात नहीं, बोलते रहो तुम, मुझे कोई परवाह नहीं, बोलते रहो तुम. हाँ, देखो अभी तक गृह मंत्री वहां नहीं गए, योगी जी मुख्यमंत्री, एक चुना हुआ मुख्यमंत्री यूपी के योगी जी यहां पे आके कह रहे हैं अरविंद केजरीवाल आतंकवादी है. अध्यक्ष महोदय मुझे ये बता दीजिए, क्या कोई आतंकवादी स्कूल बनाता है? क्या कोई आतंकवादी मोहल्ला क्लिनिक खुलवाता है? आधा मिनट में सर. और क्या कोई आतंकवादी किसी फौजी जवान की शहादत पर और जब किसी दिल्ली के पुलिस वाले की ड्यूटी दौरान शहादत के बाद 1 करोड़ रुपए का चेक लेके जाता है? तो दिल्ली वालों ने बता दिया इलेक्शन में कि अरविंद केजरीवाल आतंकवादी नहीं, उनका बेटा है, उनका भाई है. और मैं कंपनसेशन की बात करता हूं सर, 10 लाख रुपया दिल्ली गवर्नमेंट उनको दे रही
रही है जिनके यहाँ मौत हो गई, और 5 लाख रुपए पर फ्लोर जिनके घर जल गए। अगर 4 फ्लोर का घर है तो 20 लाख मिलेगा, किराएदार को भी 1 लाख रुपया उसके सामान का मिलेगा, 2.5 लाख रुपया जो पार्शली घर जले उनका मिलेगा। आज दोपहर तक महोदया 6 करोड़ रुपया हम मुआवजे के रूप में बांट चुके हैं। मैं यही कहूंगा आखिर में कि लंबे सफर को मीलों में मत बांटिए, कौम को कबीलों में मत बांटिए। एक बहता दरिया है मेरा भारत देश, इसको नदियों और झीलों में मत बांटिए।